गांव में किसान मोटू अपना ट्रैक्टर धो रहा था। तभी उसकी शरारती सफेद बिल्ली मजे मजे में ट्रैक्टर पर चढ़ गई और धप, उसने ट्रैक्टर स्टार्ट कर दिया। अब देखो, पूरी खेत में बिल्ली ही बिल्ली दौड़ रही थी। कभी तालाब के पास, कभी ऊंचे ऊंचे गेहूं के बीच। किसान पीछे पीछे चिल्लाता रहा, अरे रुक जा म्याऊ ड्राइवर। आखिर में ट्रैक्टर रुका। बिल्ली कूल बनकर बैठी और बोली, मैंने बोला था, मैं तेज हूँ। ऐसी ही और मजेदार कहानियाँ देखने के लिए हमें सब्सक्राइब करें।